सबसे पहले आप लोग ये वाला साउंड इफेक्ट सुनो और ये वाला भी सुनो और ये वाला भी सुनो। अब जरूरी ये है कि ये लोग इस टाइप के साउंड इफेक्ट्स लाते कहाँ से हैं। कभी किसी वीडियो में अचानक कार्टून साउंड इफेक्ट आ जाता है, तो कभी म्यू साउंड इफेक्ट, तो कभी ड्रामेटिक बूम और कभी ऐसा फनी साउंड की वीडियो और भी एंटरटेनिंग लगने लगता है। और ऑनेस्टली साउंड इफेक्ट्स एडिटिंग का एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि कभी कभी एक सिंपल क्लिप को भी फनी बनाने के लिए सिर्फ एक साउंड इफेक्ट ही काफी होता है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि बहुत बिगिनर्स को पता ही नहीं होता कि ये साउंड इफेक्ट्स कहाँ से मिलता है, और जो मिलता भी है उसमें कॉपीराइट का टेंशन रहता है। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा क्रिएटर्स नो कॉपीराइट फनी साउंड इफेक्ट्स कहाँ से लेते हैं और आप फ्री में कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। सबसे पहले एक बात समझ लो, इंटरनेट पे हजारों साउंड इफेक्ट्स अवेलेबल है, लेकिन सब सेव नहीं होता। कुछ साउंड इफेक्ट्स कॉपीराइट होते हैं और अगर आप बिना परमिशन यूज करते हो तो फ्यूचर में प्रॉब्लम बहुत ज्यादा हो सकती है। मतलब आपको हमेशा कॉपीराइट का टेंशन लगा ही रहेगा। इसीलिए नो कॉपीराइट सोर्सेस यूज करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप पहले सोर्स है यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी। ये यूट्यूब का ऑफिशियल लाइब्रेरी है। यहाँ आपको म्यूजिक के साथ साथ बहुत सारा साउंड इफेक्ट्स भी मिल जाएगा, जैसे बटन क्लिक, कैमरा शटर, लाफ साउंड्स, कार्टून साउंड्स, नोटिफिकेशन साउंड्स और हुश इफेक्ट्स। और सबसे अच्छी बात, ये क्रिएटर्स के लिए ही बनाई गई है। तो वीडियो में मैंने तो बोल दिया कि आप YouTube लाइब्रेरी से कोई भी साउंड इफेक्ट ले सकते हो, लेकिन आप अगर YouTube पे ढूंढने जाओगे, मतलब मैं आपको दिखा देता हूँ, आप अगर YouTube पे ढूंढने जाओगे तो किधर भी आपको YouTube लाइब्रेरी का ऑप्शन बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगा। तो आपको क्या करना है, तो आपको सबसे पहले कोई से भी ब्राउजर आ जाना है। मतलब मैं गूगल पे आ जाता हूँ। गूगल पे आने के बाद आपको सिंपली सर्च करना है YT स्टूडियो, YT स्टूडियो साइन इन, YT स्टूडियो साइन इन, ये आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद ऊपर में दिख रहा होगा साइन इन करे, इस ऑप्शन में क्लिक कर देता हूँ। और ये ऑप्शन क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा, मतलब कुछ स्लो डाउन होगा और उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपको थोड़ा सा शायद नेटवर्क का इशू हो सकता है। आप लोग देख सकते हो इस टाइप का मेरा आ चुका है। अब मैं सीधा नीचे में जो दिख रहा है क्लोज बटन, इसको क्लोज कर देता हूँ। क्लोज करने के बाद आप लोग देख सकते हो इधर YouTube लाइब्रेरी मतलब म्यूजिक का ऑप्शन शो हो रहा है। ठीक है, मैं इसको क्लिक कर देता हूँ। मैं सिंपल इसको क्लिक कर देता हूँ। आप लोगों के सामने मैं लाइव दिखा रहा हूँ। ठीक है, और इधर आप लोग देख सकते हो बहुत सारा म्यूजिक अवेलेबल है जो कि आप फ्री में डाउनलोड करके इसे यूज कर सकते हो। ठीक है, और मैंने तो इस वीडियो में साउंड इफेक्ट के बारे में बताया है। तो आप सिंपली साउंड इफेक्ट में जाओ और साउंड इफेक्ट में जाने के बाद आप लोग देख सकते हो कितना सारा साउंड इफेक्ट है। इन साउंड इफेक्ट को आप लोग बिल्कुल फ्री में डाउनलोड करके अपने वीडियो में इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये था यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी। ठीक है, अब मैं दूसरा वाला आपको दिखाता हूँ। अब दूसरा पॉपुलर सोर्स है पिक्साबाई। बहुत लोग पिक्साबाई को जानते भी नहीं होंगे। पिक्साबाई को सिर्फ इमेजेस के लिए जाने जाते हैं, लेकिन यहाँ पर फ्री साउंड इफेक्ट्स भी अवेलेबल है और ऑनेस्टली बहुत हाई क्वालिटी इफेक्ट्स मिल जाते हैं। रुको मैं दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले आपको अपना प्ले स्टोर में आ जाना है। ठीक है, और प्ले स्टोर में आने के बाद इधर आके सर्च करना है पिक्साबाई, PIXABAY। ठीक है, पिक्साबाई सर्च करना है। पिक्साबाई सर्च करने के बाद आप लोग देख सकते हो मेरा पिक्साबाई डाउनलोड किया हुआ है, इसलिए मेरा ओपन का बटन शो हो रहा है। ठीक है, मैं सीधा ओपन कर लेता हूं। आप लोग देख सकते हो मैं सीधा ओपन कर लिया। ठीक है, ओपन करने के बाद आप लोग देख सकते हो इस तरह का इंटरफेस आएगा। इसमें आप लोग बहुत सारा मतलब बहुत सारा फोटोज डाउनलोड कर सकते हो। वो एकदम फ्री है। ठीक है, कॉपीराइट बिल्कुल भी कॉपीराइट का बिल्कुल भी इशू नहीं आएगा। ठीक है, और वीडियोस, म्यूजिक, साउंड इफेक्ट्स आप लोग देख सकते हो कितना सारा ऑप्शन शो हो रहा है। 3D मॉडल्स, गिफ, इन मतलब बहुत सारा ऑप्शन शो हो रहा है। ये सब कुछ आप लोग इधर से फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। तो मैंने इस वीडियो में साउंड इफेक्ट के बारे में बोला है, तो मैं सिंपली साउंड इफेक्ट में क्लिक करता हूं। ठीक है, आप लोग देख सकते हो मैंने सीधा साउंड इफेक्ट क्लिक कर दिया हूं। और साउंड इफेक्ट क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हो इधर बहुत सारा साउंड इफेक्ट शो हो रहा है। ठीक है, जितना भी आपको साउंड इफेक्ट चाहिए आप सीधा इधर आओ और सर्च करो। मतलब आप कोई फा साउंड इफेक्ट या मीम टाइप कुछ ले लो। मैं सीधा सर्च करता हूँ फा। ठीक है, मैं सीधा फा सर्च करता हूँ। आप लोग देख सकते हो फा सर्च करने के बाद क्या क्या आता है। अभी तो फिलहाल कुछ और ही हो रहा है। ठीक है, मैं दूसरा सर्च करता हूं फा, FAAH। क्या आ रहा है यार, हट। मैं सीधा फा सर्च करता हूं, फा एफ। क्या गलत हो रहा है यार।
FASS, ठीक है। फास्ट साउंड इफेक्ट मैंने सर्च किया, क्या आ रहा है यार, सॉरी वी कुड नॉट फाइंड एनी मैच, हिट क्या आ रहा है। आप लोग छोड़ो, अब आप लोग सर्च करना, ठीक है, जरूर आएगा। मैंने थोड़ी देर पहले ही सर्च किया था, और इतना सारे बहुत आप लोग देख सकते हो, इतना सारा साउंड इफेक्ट है इधर, ठीक है। सिनेमैटिक साउंड इफेक्ट आप लोग इधर डाउनलोड कर सकते हो, इतना सारा साउंड इफेक्ट है, ठीक है। उसके बाद ये किया है अस्सल डिडली, तब क्या है एलिमेंटल, मतलब बहुत सारा साउंड इफेक्ट है, ठीक है। मैं और वीडियो को मतलब लंबा नहीं करूंगा, बहुत सारा साउंड इफेक्ट है। आप लोग नेक्स्ट पेज में जो दिख रहा है इधर आना, और बहुत सारा साउंड इफेक्ट आपको मिल जाएगा। आप लोग सिंपली इधर डाउनलोड करना, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद आप लोग अपना वीडियो में यूज कर सकते हो, ठीक है। मैं आप नेक्स्ट टूल के बारे में आपको बताता हूँ। अब तीसरा सोर्स है मिक्सकिट, ये भी क्रिएटर के बीच काफी पॉपुलर है। यहाँ फनी साउंड से लेकर सिनेमैटिक इफेक्ट्स तक सब कुछ फ्री में अवेलेबल मिलता है, और बिगिनर्स के लिए यूज करना भी इजी है। अब तीसरा टूल है मिक्सकिट, ठीक है। आप इसे प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन मैं आपको ब्राउजर से दिखाता हूँ, ठीक है। आपको सिंपली अपना क्रोम या गूगल ब्राउजर आ जाना है। मैं गूगल पे जाता हूँ, और गूगल ब्राउजर पर जाने के बाद आपको सिंपली सर्च करना है मिक्सकिट, MIXKIT, ठीक है। मिक्सकिट सर्च करने के बाद आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, और पहले आपको जो शो हो रहा है मिक्सकिट, उसे आपको क्लिक करना है, ठीक है। मैं मिक्सकिट को क्लिक करता हूँ, और आप लोग देख सकते हो मिक्सकिट क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, ठीक है। तो इसमें जो वीडियोस का ऑप्शन शो हो रहा है, ठीक है, आपको मतलब आपको इसमें साउंड इफेक्ट वाला बटन खोजना है, क्योंकि मैंने वीडियो में साउंड इफेक्ट के बारे में बताया हूँ। तो आपको सिंपली साउंड इफेक्ट्स में आ जाना है, और साउंड इफेक्ट्स में आ जाने के बाद आप लोग देख सकते हो इस तरह का कुछ आया है, ठीक है। और नीचे जो लिखा हुआ है साउंड इफेक्ट 3000 प्लस साउंड्स, इसको आप लोगों को क्लिक करना है, ठीक है। मैं इसे सिंपल क्लिक करता हूँ, साउंड इफेक्ट्स में मैं क्लिक करता हूँ, और साउंड इफेक्ट्स में क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हो कितना सारा साउंड इफेक्ट्स आ चुका है, ठीक है। आप लोग देख सकते हो बहुत सारा साउंड इफेक्ट्स आ चुका है। मैं इसे अगर ओपन भी करूंगा तो शायद से आप लोगों के पास मतलब साउंड नहीं आएगा, ठीक है। मैं फिर भी प्ले करता हूँ। आप लोग देख सकते हो बहुत सारा साउंड इफेक्ट्स है, ठीक है। और आप लोग इसे मतलब इधर से डाउनलोड कर सकते हो, और इधर से डाउनलोड करने के बाद आप लोग देख सकते हो डाउनलोड हो भी चुका है। डाउनलोड करने के बाद आप लोग अपना कोई सा भी वीडियो लो तो उसको मतलब उधर यूज कर सकते हो, ठीक है। तो आप लोग कोई सा भी वीडियो बनाओ, मिक्सकिट मैंने बताया, मिक्सकिट या यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी या पिक्साभाई, आप लोगों को जिस प्लेटफॉर्म से अच्छा लगे आप उधर से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। और वीडियो को बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग बनाना, क्योंकि वीडियो साउंड इफेक्ट्स के जरिए ही बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग बनता है। अब एक और इंटरेस्टिंग बात, प्रोफेशनल क्रिएटर्स हर साउंड इफेक्ट डाउनलोड नहीं करता, वो स्पेसिफिक पर्पस के लिए साउंड चूज करता है। एग्जांपल के लिए मान लो अगर वीडियो फनी है तो मीम साउंड्स, अगर सस्पेंस सीन है तो ड्रामेटिक साउंड्स, अगर ट्रांजिशन है तो हुस इफेक्ट्स। मतलब साउंड इफेक्ट रैंडमली यूज नहीं किया जाता, उसका भी एक पर्पस होता है। और ऑनेस्टली यही डिफरेंस होता है बिगिनर और एक्सपीरियंस एडिटर में। बहुत बिगिनर्स हर 5 सेकंड में साउंड इफेक्ट डाल देते हैं, और रिजल्ट वीडियो मेसी लगने लगता है। साउंड इफेक्ट का काम वीडियो को इम्प्रूव करना है, डिस्ट्रैक्ट करना नहीं। एक और मिस्टेक जो बिगिनर्स करते हैं, वॉल्यूम। कभी कभी साउंड इफेक्ट इतना लाउड होता है कि ऑडियंस ही डर जाता है, इसीलिए साउंड इफेक्ट का वॉल्यूम प्रॉपरली एडजस्ट करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं मीम साउंड्स की। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कैटेगरी में आते हैं, जैसे ब्लू साउंड, वाइन बूम, सैड वायोलिन, कार्टून फेल साउंड्स। आजकल ऑलमोस्ट हर क्रिएटर ये टाइप का साउंड यूज करता है, लेकिन ओवर यूज करोगे तो ऑडियंस इरिटेट भी हो सकती है, इसीलिए बैलेंस बहुत ज्यादा जरूरी है। अब एक और प्रो टिप्स, अपना खुद का साउंड इफेक्ट्स फोल्डर बनाओ। जब भी कोई अच्छा नो कॉपीराइट साउंड मिले उसे सेव कर लो। धीरे धीरे तुम्हारे पास एक पर्सनल लाइब्रेरी बन जाएगा, और फ्यूचर में एडिटिंग काफी फास्ट हो जाएगा। ऑनेस्टली बहुत एक्सपीरियंस्ड एडिटर एग्जैक्टली यही करता है। अब फाइनल क्वेश्चंस, क्या साउंड इफेक्ट्स उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है? लेकिन कंटेंट से ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर कंटेंट बोरिंग है तो सिर्फ फनी साउंड इफेक्ट्स वीडियो को वायरल नहीं बना सकता, लेकिन अगर कंटेंट अच्छा है और एडिटिंग में सही जगह साउंड इफेक्ट्स यूज किया गया है तो ऑडियंस का एक्सपीरियंस बहुत ज्यादा बेटर हो जाएगा। तो अगर आप एडिटिंग स्टार्ट कर रहे हो तो नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट्स यूज करो, ओवर यूज मत करो, और स्लोली अपनी साउंड लाइब्रेरी बिल्ड करो। और कमेंट्स में बताओ अपना फेवरेट फनी साउंड इफेक्ट्स कौन सा है। अगर वीडियो यूजफुल लगा हो तो लाइक कर देना, और सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। तो चलिए मिलते हैं किसी और नए दूसरे वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।